₹3 बचाने के लिए आपके बच्चों की जान को दांव पे लगा दिया जाता है। मध्य प्रदेश में 24 बच्चों की जान चली गई कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप पीने के कारण। देखो, कफ सिरप में पीजी यूज होता है, प्रोपाइलिन ग्लाइकोल, बट कुछ कंपनीज पैसा बचाने के लिए डीईजी यूज करते हैं, डाइथाइलिन ग्लाइकोल, जो कि ब्रेक ऑयल में यूज होता है, जिससे कि किडनी काम करना बंद कर देती है। उसी के कारण बच्चों की सडन मौत हो जाती है। और सबसे शॉकिंग बात ये है कि सिस्टम को पता होता है कि ये पैकेट के पीछे जहर है, बट स्टिल वो कुछ नहीं करते। और अगर कुछ करेंगे तो नीचे से लेके ऊपर तक के सारे करप्ट बाबू और सेठों की पोल पट्टी खुल जाए। इसीलिए वो सोचते हैं कि अच्छा है, कुछ ही गरीब लोगों की तो मौत होगी, क्या ही फर्क पड़ता है।